हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज हम करना सीखेंगे हेयर में क्रिम्पिंग कैसे करेंगे हम हेयर में वॉल्यूम क्रिएट। देखते हैं। देखो, इन लोगों ने पहले से पार्टिंग कर लिया था। हमको इस तरह से पार्टिंग करनी है, लेयर बाय लेयर एक एक पार्टिंग लेनी है। देखिए, और स्कैल्प पर ना लगे क्रिम पर इस तरह से प्रेस करते हुए वॉल्यूम क्रिएट करना है। क्योंकि किसी का बहुत सिल्की हेयर रहता है तो हमको क्रिम्प करना बहुत ज़रूरी है। आगे से क्रिम्प करके वेस बन सकता है हेयर का, तभी हम कोई हेयर स्टाइल अच्छे से बना पाएंगे। तो देखिए, मैं आइकॉनिक का क्रिम्पर यूज कर रही हूँ। आपके पास जो भी क्रिम्पर हो आप यूज कर सकते हैं, पर मुझको यही पसंद है। देखिए, हम लेयर बाई लेयर लेंगे और क्रिम्प करते जाएंगे एक एक। पूरा क्रिम्प करना है हमें आगे का लेयर लेके हेयर का। अब हमको इसी प्रकार दूसरी तरह पार्टिंग करके क्रिम्प करना है। इसका इस तरफ से भी कर सकते हैं, उस तरफ से भी, दोनों तरफ से ले सकते हैं। लेकिन हम इसको उस तरफ से क्रिम्प करेंगे। देखिए, आपको एक एक लेयर लेते जाना है कॉम्ब से पार्टिंग करके, और इस तरह से क्रिम्प करते जाना है। जब हम ब्राइडल का हेयर स्टाइल क्रिएट करते हैं तो हमको क्रिम्प करना बहुत ज़रूरी है। अगर हम क्रिम्प नहीं करेंगे तो कोई भी हेयर स्टाइल अच्छे से नहीं बन पाएगा। देखिए, धीरे धीरे करके हमारा क्रिम्प हो रहा है अच्छे से। तो जो भी आपकी लेयर छूटती है, देखो, उसको आप अलग से भी लेके कर सकते हैं, पतली सी। इसको इस तरह से रखना है, ऐसे प्रेस करना है थोड़ा सा, और ऐसे प्रेस करते हुए नीचे तक ले जाना है। ये हो गया हमारा क्रिम्प। देखिए, हमें किस तरह से क्रिम्पर करना है। क्रिम्प करना बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स। अगर आपको मेरी कोई भी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। ये हम रियल ब्राइड पर क्रिम्प कर रहे हैं उसका हेयर, इसकी हेयर स्टाइल बनाने जा रहे हैं हम। मेकअप के पहले प्रिपरेशन कर ली है हेयर का पूरा कंप्लीट। देखिए, इनका कितना अच्छा वॉल्यूम हो गया बालों में, जिससे हम इसका अच्छे से बन बना सकते हैं। थैंक